देखो बहन चो सॉलिड आइटम लेकर आया आज हम, 10 आइटम बहन चो, ब्रांडेड आइटम अपना पास, ठीक है। सारा सामान ब्रांडेड रखते हैं बहन चो, एकदम 10 आइटम, ठीक है भाई। लेने के लिए कांटेक्ट करो माई व्हाट्सअप नंबर आपको चैनल के लिंक पे मिल जाएगा, ठीक है। लिंक पे कांटेक्ट करो, उनके डायरेक्ट व्हाट्सएप पर नंबर मिलेगा, ठीक है। चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करो, ठीक है। ये अपना 315 का है, डबल घोड़े का है बहन चो, बढ़िया सॉलिड आइटम है, ठीक है। डबल घोड़े का है, 32 बोर पिस्टल लेना है जैसे अपना, ठीक है। 30 बोर पिस्टल लेना है, सिक्सर वगैरह लेना है, ब्रेटर लेना है, सारा सामान मिलेगा, ठीक है। ब्रांड आइटम रखते हैं बहन चो। ये इसका मैगजीन हो गया, ठीक है। पिस्टल का मैगजीन है ये 32 बोर वाला सिस्टम अपना, ठीक है। ये 32 बोर का, ये सैंपल के लिए दिखा रहे हैं आपके लिए, न्यू ब्रांड सामान मिलेगा, ठीक है भाई। न्यू ब्रांड मिलेगा, सैंपल के लिए दिखा रहे हैं, ठीक है भाई। न्यू ब्रांड